तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी संडे स्पेशल। तो आज इजी रेसिपीज़ बाय संगीता में मैं आपके लिए लेके आई हूँ पिज़्ज़ा की रेसिपी। तो बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पे। तो पिज़्ज़ा ये होममेड है, घर पे ही मैंने बनाया है। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात है, मैं दोनों तरीके से आपको आज सिखाऊंगी पिज़्ज़ा बनाना। मतलब माइक्रोवेव में भी सिखाऊंगी और कढ़ाई पे पिज़्ज़ा कैसे बनाते हैं वो भी बताऊंगी। तो आपके पास अगर माइक्रोवेव है तो आप उस पर बनाइए, और अगर आपके पास कढ़ाई है, मतलब कढ़ाई तो सभी के पास होती है, मतलब माइक्रोवेव नहीं है, तो आप कढ़ाई में भी पिज़्ज़ा कैसे बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं बनाना। बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। देखिए, मतलब बिल्कुल भी मार्केट से मतलब कोई भी आपको कमी इसमें नहीं लगेगी। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही कम मेजरमेंट से ये बनके तैयार हो जाता है। पिज़्ज़ा बनाने के लिए फ्रेंड्स, मैंने बिल्कुल नॉर्मल पानी लिया है, हल्का गुनगुना। आपने देखा कि मैंने उंगली डिप की है, तो मतलब इतना होना चाहिए कि आप उंगली बर्दाश्त कर पाएँ, मतलब पानी का जो टेम्परेचर है वो बर्दाश्त कर पाएँ। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक्टिव ड्राई ईस्ट। ये मार्केट में ईजिली मिल जाती है। तो हल्के गुनगुने पानी में मैंने 3 चम्मच एक्टिव ड्राई ईस्ट डाली है। और अब मैं डाल रही हूँ 1.5 चम्मच चीनी। तो ये मेज़रमेंट मतलब आधा केजी मैदा के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। घर में अगर 4 से 5 मेंबर हैं तो आधा केजी मैदा आपकी बिल्कुल परफेक्ट है। तो मैं आधा केजी मैदा यूज़ कर रही हूँ पिज़्ज़ा बनाने के लिए। उसके लिए मैं मेजरमेंट बता रही हूँ। अगर आपको कम बनाना है तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दीजिए। तो इसको मैंने 10 मिनट के लिए फर्मेंट होने के लिए रख दिया था। तो देखिए, हमारी जो ईस्ट है वो कितनी अच्छे से फूल गई है, एक्टिव हो गई है। बस हमें इसी तरीके से चाहिए। तो अब मैंने लिया है आधा केजी ये मैदे का पैकेट। तो मैं इसको पहले एक बाउल में ट्रांसफ़र करूँगी। और फ्रेंड्स, ये जो मेज़रमेंट है बिल्कुल परफेक्ट है। मतलब चीनी, मीठापन और जो हमारा पिज़्ज़ा का जो डो होता है और पिज़्ज़ा का जो बेस होता है, बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ था। तो मैंने अब इसमें करीब आधा चम्मच नमक डाला है। और जो हमारा एक्टिव ईस्ट का घोल बनाया था उसको भी अब इसी में डाल देंगे। और इसको डालने के बाद में जब हम इसका आटा गूँदेंगे तो आटा बहुत ही स्टिकी आटा इसका गूँध के तैयार होता है, क्योंकि ईस्ट की वजह से आटा बहुत ही चिपचिपा हो जाता है। और आटा भी फ्रेंड्स जो है ना, हमें बिल्कुल मतलब नॉर्मल आटा गूँदना है। मतलब बिल्कुल सॉफ्ट डो इसका बना के तैयार करना है, एकदम खिंचने वाला डो बना के तैयार करना है। बिल्कुल भी डो आपका हार्ड नहीं होना चाहिए। तो डो हो सके, जहाँ तक हो सके आप बिल्कुल सॉफ्ट डो इसका बनाइए कि आप उसमें उंगली प्रेस करें तो आपकी उंगली अंदर तक जाए। इतना सॉफ्ट आपका डो होना चाहिए। तो हल्का सा हाथों में ऑयल लीजिएगा, क्योंकि हाथों में बहुत चिपकता है ये आटा। और हल्का सा ऑयल लीजिएगा, ऑयल की मदद से आप अच्छे से इसका डो तैयार कीजिएगा। ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, इसका डो तैयार करने का मेथड जो है बिल्कुल भी हार्ड नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका पिज़्ज़ा बेस अच्छा नहीं बनेगा। तो अब मेरा डो मतलब बन गया है, मैंने गूँथ लिया है इसको 5 से 6 बार। और अब मैं इसमें थोड़ा-सा ऑयल लगा के इसको फर्मेंट होने के लिए ढक के करीब मैं, जब मान के चलिए कि मैंने 4 बजे के टाइम इसको गूँथा था, शाम के 4 बजे। और मैंने 7 बजे शाम को बनाया था। मतलब 3 से 4 घंटे आप इसको फर्मेंट होने के लिए छोड़िएगा। तो देखिए, 3 से 4 घंटे हो गए हैं, कितना अच्छा हमारा आटा फर्मेंट हुआ है, कितना फूल गया है। जो बाउल था उसकी लिड पे भी आटा लग गया है फूल के। तो बस हमारा ऐसा ही आटा हमको चाहिए। अब हाथों में ऑयल लगाइए, क्योंकि आटा बहुत चिपक रहा है। और किचन प्लेटफॉर्म पे भी हल्का सा ऑयल डालिएगा। और इसको, इसकी अच्छे से आप मसाज कीजिएगा, इसको अच्छे से मसलिएगा हथेली की मदद से। खींच खींच के आप जितना अच्छा इसको सॉफ्ट बनाएंगे, जितना मतलब बिल्कुल ही एकदम जैसे नहीं, रबड़ जो होती है खिंचती है, उस तरीके से हमारा आटा होना चाहिए। उतना खिंचाव आटे में होना चाहिए। आप इतना मसलिएगा आटे को। तो बस हमारा आटा तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने हल्की सी सूखी मैदा डस्ट की है। और अब इसकी लोइयाँ काटेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आटा बहुत चिपकता है ना। तो इसलिए हल्की सी मैदा आप डो कीजिए, लगाइएगा डो में। और उसके बाद आप इसकी लोइयाँ काटिएगा। आपको जिस साइज़ का पिज़्ज़ा चाहिए, मतलब अगर आप छोटा साइज़ का पिज़्ज़ा बनाते हैं तो आप उस साइज़ का पिज़्ज़ा कट कीजिएगा लोइयाँ। और अगर बड़े साइज़ का पिज़्ज़ा बनाते हैं तो वैसे ही आप लोइयाँ कट कीजिएगा। तो मैंने सारी लोइयाँ कट कर ली हैं। तो अब मैं एक पिज़्ज़ा आपको बना के दिखाती हूँ। तो इस तरीके से आप पिज़्ज़ा को बेलिएगा, जैसे रोटी बेलते हैं ना, वैसा ही। और हल्का सा इसका मोटा रहेगा बेस, बिल्कुल पतला नहीं करना है और बहुत मोटा नहीं करना है। आप किसी फॉर्क की या चाकू की हेल्प से इसमें इस तरीके से होल कर देंगे, ताकि जो हमारा पिज़्ज़ा है ना वो फूले ना बेक होते टाइम। तो मैंने इसको प्लेट पे रख लिया है। और अब मैं दूसरा बना रही हूँ, क्योंकि एक पिज़्ज़ा मैं आपको माइक्रोवेव में बना के दिखाऊंगी और एक पिज़्ज़ा जो है मैं कढ़ाई में बना के दिखाऊंगी। मैं दोनों तरीके से आपको बताऊंगी, और बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, मतलब रोटी बनाने से भी सिंपल है पिज़्ज़ा बनाना, आप ये समझिए। तो मैं दूसरा भी तैयार कर लेती हूँ बेस पिज़्ज़ा का।
इसको भी कढ़ाई में, और कोई कढ़ाई, आपको कढ़ाई को प्रीहीट करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कढ़ाई में नमक डालने की ज़रूरत है। बहुत ही सिंपल तरीका है फ्रेंड्स इसको बनाने का। तो देखिए अब मैंने ये शेज़वान चटनी है, मार्केट में ईज़िली मिल जाती है। तो इसकी रेसिपी फ्रेंड्स मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है, आप मेरे चैनल पर जाके विजिट कर सकते हैं शेज़वान चटनी की रेसिपी। तो लेकिन वो मेरी ख़त्म हो गई थी, तो मैंने ये मार्केट वाली ली है। तो सबसे पहले शेज़वान चटनी स्प्रेड करेंगे बेस पे, और ये जो शिमला मिर्च मैंने लंबी लंबी से कट की हैं और प्याज के स्लाइसिस कट किए हैं, इसको डालेंगे। और आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको सब्जियां पसंद हो, अगर आप पनीर वाला पिज़्ज़ा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब मैंने ऊपर से इसमें चिली फ्लेक्स डाला है, और ये ऑरिगेनो पाउडर है, इसको भी मैंने हल्का सा स्प्रेड किया है। और ये मोज़रेला चीज़ है, इसको मैंने इस पर डाल रही हूँ अब। तो देखिए, और सब्जियां आपको जो भी पसंद हो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स। ऐसा कुछ नहीं है कि जो सब्जी मैंने यूज़ की है, आप टमाटर भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, मैंने टमाटर का यूज़ नहीं किया है। तो मैं अब ऊपर से भी हल्का सा ऑरिगेनो पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि इसका टेस्ट जो है ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो टॉपिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जैसी आपको पसंद हो। तो फ्रेंड्स मैंने अब ये माइक्रोवेव में मैं एक बनाने जा रही हूँ। तो मैंने माइक्रोवेव को 10 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया था 120 डिग्री पे। तो अब मैं इसको 10 मिनट के लिए 120 डिग्री पे इसको सेट कर रही हूँ। और मैंने ऊपर वाली रैक में रखा है, मतलब जो बड़ी वाली रैक है ना उसमें रखा है पिज़्ज़ा। तो अब हमारा पिज़्ज़ा इसमें बेक हो रहा है 10 मिनट के लिए, मतलब पूरा 10 मिनट लग गया था इसको फर्स्ट बार बेक करने में माइक्रोवेव में। और सेकंड बार जब मैंने बेक किया था थोड़ा टाइम कम लगा था। तो अब सेकंड वाला जो पिज़्ज़ा है वो हम कढ़ाई में बेक करके दिखाते हैं। तो देखिए मैंने कढ़ाई को अभी ओपन किया है, प्रीहीट पहले से बिल्कुल भी नहीं किया था। तो अब मैं पहले गैस जो है ना इसकी स्लो, मतलब फुल रखूँगी, उसके बाद में 10 मिनट के बाद गैस को स्लो कर दूँगी। तो इसी तरीके से आप भी, जैसे हम लोग केक वगैरह बनाते हैं ना जाली का स्टैंड रखे, उसी तरीके से आप कढ़ाई में बेक कीजिए। तो देखिए मेरा माइक्रोवेव का पिज़्ज़ा बेक हो गया है, और सेकंड बैच भी मैं रख रही हूँ। तो बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है फ्रेंड्स घर में, और कम चीज़ों में, मतलब घर के सभी मेंबर अच्छे से खा सकते हैं। मार्केट में हम इतना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं इतने सारे पिज़्ज़ा, क्योंकि बहुत ही कॉस्टली मिलता है। तो अब मैं इसके ऊपर टमाटो सॉस डाल रही हूँ, और अब मैं इसको पिज़्ज़ा कटर से इसको कट करूँगी, और ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स डाल के इसको सर्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा हमारा पिज़्ज़ा बनके तैयार हुआ है। टेस्ट तो मैं क्या ही बताऊँ, बहुत ही टेस्टी है। मैंने थोड़ा इसको क्रिस्पी किया है ज़्यादा, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो देखिए कढ़ाई वाला भी हम पहले चेक करेंगे। तो कढ़ाई वाला फ्रेंड्स मैंने नाइफ़ की हेल्प से थोड़ा सा उठा के चेक किया है कि जो नीचे जो पिज़्ज़ा की तली है ना वो हल्की सी मतलब रोस्टेड होनी चाहिए, हल्की सी कलर चेंज होना चाहिए उसका, तब हमारा पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये भी हमारा बन के तैयार हुआ है, कढ़ाई वाला भी। दोनों बहुत ही अच्छे हैं, कोई अंतर नहीं है दोनों में। बस ये है फ्रेंड्स कि जो कढ़ाई में हम पिज़्ज़ा बेक करते हैं तो उसमें हमें टाइम ज़्यादा लगता है, मुझे करीब आधा घंटा लग गया था पिज़्ज़ा बेक करने में, और माइक्रोवेव में 10 मिनट में हो गया था। और फिर जब सेकंड बार जब मैंने माइक्रोवेव में बेक किया तो मुझे करीब 5 से 6 मिनट मुझे लगा था बेक करने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगा। तो बस यही अंतर है कि कढ़ाई में टाइम ज़्यादा लगता है और माइक्रोवेव में टाइम कम लगता है। लेकिन जो प्रोसेस है, मतलब जो खाने का टेस्ट है वो दोनों सेम ही है, कोई अंतर नहीं है। तो इस तरीके से आप भी बनाइएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर आपको फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप कमेंट ज़रूर कीजिए, और अगर आपको सच में पसंद आई है तो आप लाइक कीजिएगा। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। तो मैं डेली कुछ ना कुछ फ्रेंड्स नया लेके आती हूँ। तो एंजॉय कीजिएगा होममेड पिज़्ज़ा का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।